guess so. Assalamu alaikum everyone. My name is Maryam and I am the director of media and marketing, Blood Donation Society Pakistan. So we have our honorable guest with us, ma'am Dr. Noore Saba, as she is the director, Regional Blood Center Peshawar. So I warmly welcome you, ma'am, on board, and it is a great pleasure for me to host you as a on the behalf of Blood Donation Society. And over to you, ma'am. Thank you so much, Mariam. It's such an honor and a pleasure to be on this platform. We have been looking forward to get connected to BDSP for such a long time, and I'm really glad finally we are doing this. So hoping for the best, inshallah. Thank you so much. So basically, today our topic is about blood donation and transfusion awareness, because in Pakistan, most of the people are suffering from thalassemia, and most of the people are suffering from not having much blood, and there is lack of interest in people regarding blood donation. There's lack of awareness, and it is like a major, what should we say? It is a kind of a serious issue happening these days, that people are in need of blood, not only thalassemia patients, but those who don't have blood in their bodies. And so, and I would like to start from a very first question, that in nowadays, there are so many thalassemia patients, and they are suffering from not having blood in their bodies, and usually they need blood every week. And but how should we help them in recovering this issue by giving them blood? Like, what would you say to the people or to the society or to the audience which are listening to us, that what should we do to help them in this regard? Well, Mariam, you have pointed the basic backbone of the dilemma that we are facing these days, and since a very long time. I would like to let the audience know that countries like Iran, in spite of so many reservations and in spite of so many hurdles, their system is 100% dependent on VNRBD. VNRBD stands for voluntary non-remunerated blood donations, where the system is supply-driven. It is not demand-driven. In our country, the problem is that whenever blood is required, we demand it. And we are not following a supply-driven system, which means that everybody should go themselves to the blood banks nearby, and they should donate blood as a voluntary cause. I don't know, you can call it as a, as a national need or whatever. But the problem is that we need to let our youth be aware of this from their school time, from childhood. Like when a student or a child is in class 5th or 6th or whatever, we should let their mind be molded regarding this humanity and this humanly cause. The problem is that when you come to college or university level, you can definitely donate blood. You are a potential donor. You are a healthy person. But you don't have that kind of awareness from childhood. And then we have a limited population of youth who are mostly motivated in these kind of activities, just like you are right now. So maybe your classmates are not aware, or they are not motivated as much as you are, because you're directly involved to a group of society. And I don't want this to be, or we don't want this to be groups of people or groups of students or groups of children. We want everybody to be aware of this. Everybody should be going to the blood banks and donate blood when and the system should be supply driven rather than demand driven. Okay. Well, and the next question is that, like, what are the benefits of donating blood to any patient? Like, either it is thalassemia, this is a normal patient, or anything else? There are so many benefits, and the major one which I would say is that your bone marrow get refreshed. Just like we have this, for example, if you wash your skin, your dead skins go away, and you get healthy new skin on your face.
similarly, your older blood cells or those are in pro which are in process, they go away, and new blood cells are get the opportunity to be born. So your body gets freshen up, and when your body is freshen up, every organ gets freshen up. So that's the most important one, and there are so many other benefits as well. Okay, somehow people think that blood donation, like donating blood, isn't safe, or like they feel some kind of a kind of a phobia, and they are phobiatic of donating blood. And I would like to ask you, is blood donating safe? Like, it is safe to donate, or people like those who are kind of afraid to donate should like they shouldn't be afraid of it? Because my question is just, is blood donating safe? On a safer side, we can donate blood. Well, of course, blood donation is absolutely safe, but the problem lies, or the fear or the phobia lies, where the person who is taking blood from the donor or the potential donor does not follow the standard criteria for where blood should be taken from a donor, or he or she does not counsel them properly. See, when a blood donor comes to, for example, our center is following standard quality protocols. So when a blood donor comes to our system, what we do is that we follow a questionnaire of around about 15 to 18 questions, and we try to cover every aspect of their health. For example, we don't want their HB to be below the standard. We don't want their weight to be below standard, their age factor, or so many other things. Are they are taking any kind of medication? Are they in a permanent deferral stage? Are they in a temporary deferral stage? And we should be letting them know accordingly that you can donate blood, you are temporarily deferred, and for example, you can come after a month, after 6 months. So this also lies with the technical person, whoever is attending the blood donor. And other than that, the phobia in the society, this is what we are here for today. There's no any harm in donating blood, but before donating blood, one should themselves do a minor research. You know, Google is there, Wikipedia is there, everything is available online. So there's no harm in searching for these things before going and getting the blood donated. Other than that, there is absolutely no problem with it. I would like to ask you one thing more, because if I say that most of my friends or family, like, they are saying that you should not donate blood. It's a kind of an example that if someone is willing, like if someone is a social activist, like somehow parents are phobiatic, and somehow parents think that if he or she donates blood, will get some kind of weakness or some sort of anything else, that they wouldn't feel better after donating blood. So what would you say regarding this? Well, you see, Mariam, we have around about 5 liters of blood in our bodies, and on an average. And when we donate blood, we take about 450 or 500 ml of blood from a normal human being. So if you take 500 milliliters of blood from a person who has 5 liters of blood in their body, I don't think it would cause any kind of harm. Yes, I would suggest one should take a good diet, or they should cover their volumes. Like, you should have more water on that day, and after donation you can have rest and have more fluid intake. So otherwise, it will have, there is no such harm. You won't feel weak for a day or two due to that weakness, or due to that 500 ml of loss that you have in your body. You might feel a bit, you know, I won't say weak, but you might need a bit rest. And when you correct your volumes, you'll be perfectly fine to move on. That's it. Sorry, my internet just got disconnected. And okay, if I come to rural areas, like villages, and the people who live in villages, and like they don't have much resources, they don't have much hospitals, they don't have much good doctors in villages, they come to cities, and somehow, like, if I would take my example, like I am a social activist, and as I usually help people in finding blood for them, in finding perfect group for them, and somehow people say that ke hum log blood nahi donate kar sakte. Like, kyun nahi donate kar sakte? Hame dar lagta hai. Kyun dar lagta hai? Pata nahi kyun dar lagta hai. So, like, this is the question I faced a lot. Hame dar lagta hai. Main blood donate karunga, mujhe kuch ho jayega. So what would you say regarding this,
कि मुझे कुछ हो जाएगा एंड ऑल दैट. असल में मरियम, हम ये जो ब्लड डोनेशन की बात है, ये इतनी मोबाइल सी बात है. लेकिन जब हम क्योंकि ये वॉलंटरी सिस्टम, मतलब वॉलंटरीली कोई ब्लड डोनेशन किसी से हम करवाना चाह रहे हैं या कोई करवाना चाह रहा है, तो वो खुद से अपने विल से करेगा. जब तक बिल्कुल वो कन्विंस नहीं होगा, उसका विल पावर उस तरह से डेवलप नहीं होगा, और खुदा ना खास्ता उसके बाद उसको कोई रिएक्शन भी हो सकता है, उसकी वजह से शॉक में भी बच्चा जा सकता है, बंदा जो भी है. तो वहां पर हमारी, एक तो हमारी जिम्मेदारी बन जाती है डॉक्टर्स की, बिल्कुल कि जब हम ब्लड डोनेशन करवाते हैं तो उससे पहले पूरी पूरी अवेयरनेस दें कि इसके क्या फायदे हैं, इसके बाद क्या हो सकता है, आप बाद में कब डोनेट कर सकते हैं, पेशेंट्स को क्या फायदे हो सकते हैं, कितनी बंदों की जानें बच सकती हैं. बट देन अगेन, मैं अक्सर कहती हूँ बच्चों को कि हमारे बीच और जो डोनर्स हैं या पेशेंट्स हैं उनके बीच डोनर्स आते हैं, तो डोनर खुद इतना स्ट्रेंथन स्ट्रांग होना चाहिए कि वो मतलब जिस, या तो वो खुद, उसको पता हो कि जो मेरे साथ होगा या जो मैं ब्लड डोनेट कर रहा हूँ तो उसके क्या फायदे या जो भी हैं, और या फिर आपकी तरह जो एक्टिविस्ट लोग हैं वो बीच में हो, जी जी ताकि वो टाइम टू टाइम लोगों को काउंसिल कर सकें, ताकि हम लोगों को बार बार ये अवेयरनेस दे सकें कि देखिए आप ब्लड डोनेट कर रहे हैं, ये कार्य खैर है, इससे फायदा होगा, किसी को नुकसान नहीं होगा. यहाँ पर हमारी अवेयरनेस का बहुत बड़ा रोल है, और आई वुड सजेस्ट, आई वुड प्रेफर कि हम इस तरह की अवेयरनेसेस बचपन से लोगों को देना शुरू कर दें. आप जाती हैं ना रूरल एरियाज में भी, आप जाती होंगी, जी आप अर्बन एरिया, लेकिन वहां पर यूथ में तो चलें फिर भी हम कन्विंस कर लेंगे, बच्चों को तो इन चीजों का पता ही नहीं होता. मैं आपको बताऊं एक अजीब सी बात, कि मैं एक दिन गई हूँ, कभी कभी मुझे भी मौका मिल जाता है इस तरह से थोड़ी बहुत एक्टिविटीज करने का, तो बच्चों से मैंने पूछा कि आप मुझे ये बताएं कि रोड पर जब एम्बुलेंस जाती है तो शीशे में अगर आप देखें, अगर फ्रंट शीशे में आप देखें तो एम्बुलेंस आपको वो लिखा हुआ सीधा नजर आता है, लेकिन अब जब पीछे देखें स्ट्रेट आप एम्बुलेंस को देखें तो वो आपको उल्टा नजर आता है. वो क्यों उल्टा नजर आता है? तो देवर ब्लैंक. फिर मैंने पूछा कि आप मुझे बताएं कि जब एम्बुलेंस जा रहा हो तो आपको रोड पे क्या करना चाहिए? तो एवरीबडी वाज लाइक, बिल्कुल आपको रास्ता देना चाहिए. एक छोटी छोटी टेक्निकल बातें होती हैं कि हमें बच्चों को बता देनी चाहिए हॉस्पिटल के हवाले से, बिकॉज दिस इज रिलेटेड टू अवर ग्रोथ, हमारी हमारी सोसाइटी की क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करने में. तो अवेयरनेस सबसे जरूरी बात है, और हम अगर कर सकें तो हम टीवी पे भी चलाएं मैसेजेस, हम रेडियोस पे भी चलाएं, हम इन चीजों को पब्लिक किया करें, और कोशिश किया करें कि मतलब आप हैं, आज आप हैं तो कल आपकी 10 सहेलियां और आ जाती हैं, और वो 10 सहेलियां और अपने सर्कल में 10 सहेलियों को लेती हैं, तो इसी तरह एक स्नोबॉल इफेक्ट क्रिएट कर लें हम आपस में मिलके, और रूरल एरियाज में भी, और जहां तक अर्बन एरियाज में भी हो सके वहां हम ये मैसेजेस जरूर डिलीवर करें. वरना तो वही होगा कि सिस्टम डिमांड ड्रिवन होगा और फ्रेगमेंटेशन होगी सिस्टम में, क्वालिटी भी एग्जैक्टली कॉम्प्रोमाइज होगी, और पीछे पता ही नहीं होगा क्या हो रहा है. मैम, आपके लिए क्वेश्चन है, लाइक विल कोविड-19 अफेक्ट और कॉज अ रिव्यू ऑफ करंट ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोटोकॉल्स? अच्छा मरियम, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा. आई हैव इनफैक्ट वी हैव आवर टीम हैज रिसेंटली पब्लिश्ड आर्टिकल ऑन दिस, मैं वो भी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कभी मौका मिले तो. हमने एक स्टडी की मीरपुर आजाद कश्मीर में, जहाँ पर हमने देखा कि कोविड-19 की वजह से क्या हमें हर्डल्स आई हैं या क्या हमें प्रॉब्लम्स आई हैं, जो कि हमें आरबीसी पेशावर में भी फेस हुई. तो रूटीन की जो वहाँ की एवरेज डोनेशंस थी कोविड-19 की वजह से, वो डोनेशंस हाफ ऑफ देयर मतलब फर्ज करें पहले 700 बंदे आते थे ब्लड डोनेशन के लिए, अब 300 बंदे 400 बंदे आ रहे हैं. तो इसी तरह के प्रॉब्लम्स हमें आरबीसी पेशावर में भी फेस करने पड़े, जिसकी वजह से थैलेसीमिक पेशेंट्स को बहुत ज्यादा मसाइल हुए. तो हमने फिर उसमें ये प्रोएक्टिव स्टेप्स लेना शुरू कर दिए कि हम डोर टू डोर जाते रहे अपने तमाम एसओपीज और प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए, हमने वो वीडियो मैसेजेस देना शुरू कर दिए. तो यस, इट हैज ऑलरेडी इफेक्टेड द ब्लड बैंक सिवियरली, बहुत मसला हो रहा है, और आगे अभी सेकेंड वेव आ गया है, तो आई एम होपिंग कि खुदा ना करे उस तरह के हालात हों, और अल्लाह करे उससे हमें रिस्पॉन्स बेहतर ही मिले, क्योंकि इट हैज ऑलरेडी इफेक्टेड द सिस्टम मेजरली. तो अभी टाइम है, हम अब इस वक्त हम प्रोएक्टिवली काम करेंगे, तो इससे पहले कि ये सेकेंड वेव उरूज पे जाए, हम अभी से लोगों को बताना शुरू कर दें कि आप जाएं ब्लड बैंक्स में, ताकि एटलीस्ट वो जो थैलेसीमिया वाले बच्चे हैं या एटलीस्ट वो जो क्रॉनिक रीनल फेलियर के हैं, जिनको रूटीनली ब्लड रिक्वायरमेंट होती है, वो तो इफेक्ट ना हो. बाकी तो चलें, ट्रॉमा के पेशेंट्स आते हैं, इमरजेंसी में आते हैं, तो उनके साथ कोई ना कोई आ जाता है ब्लड डोनेशन के लिए, लेकिन ऐसे लोग जो कि क्रॉनिकली सफर करते हैं, उनके लिए ब्लड की अवेलेबिलिटी बहुत जरूरी है. तो यही टाइम है, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर ये सेकेंड वेव पीक पे जाती है तो देन वील बी लेफ्ट, वील बी फेसिंग द कंसिक्वेंसेस रादर देन
having time to take proactive steps. मोस्टली लोगों को जैसे ब्लड डोनेशन का तो थोड़ा बहुत आइडिया है पर इसकी इतनी अवेयरनेस नहीं है जैसे बाकी चीज़ों की है, तो उस चीज़ को तो हम लोग उतना मतलब उस चीज़ को ओवरकम कर रहे हैं कि ताकि हम लोगों को मज़ीद इसके बारे में अवेयरनेस दे सकें। तो मेरा आपसे ये एक ट्रांसफ्यूजन अवेयरनेस के बारे में एक क्वेश्चन है कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद क्या होता है, लाइक क्या इंसान को सफर करना पड़ता है या क्या चीज़ ऐसी फेस करनी पड़ती है उसकी बॉडी में, क्या चीज़ मतलब वो होती है जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद उसको फेस करना पड़ता है, डील करना पड़ता है उस चीज़ से। अच्छा, ऐसा है मरियम कि एक तो ये डिपेंड करता है कि जब आप ट्रांसफ्यूजन आपको दी जाती है या डॉक्टर ये डिसीजन लेते हैं कि आपको ट्रांसफ्यूजन देनी चाहिए और उसके आपकी बॉडी में फायदे ज्यादा होंगे और नुकसान कम हैं, क्योंकि डॉक्टर्स की भी ये कोशिश होती है कि कम से कम ट्रांसफ्यूजन किया करें. तो व्हेन इट कम्स टू कि हाँ ट्रांसफ्यूजन करनी है, तो उसके बाद कुछ रिएक्शंस की पॉसिबिलिटी होती है. फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास दो किस्म के रिएक्शंस होते हैं, हो सकते हैं. एक हमारे पास एक्यूट रिएक्शंस होते हैं जो कि ट्रांसफ्यूजन के बाद इमीडिएटली होने का खतरा होता है. दूसरे वो रिएक्शंस होते हैं जो कि डिलेड, हम उनको बोलते हैं, या फिर बाद में, या कुछ कुछ यानी आफ्टर अ वीक और 15 डेज आपको वो रिएक्शंस होने के खदशात होते हैं. तो एक्यूट रिएक्शंस में कहीं एलर्जिक रिएक्शन आ सकता है, कोई हीमोलिटिक रिएक्शन आ सकता है, यानी खून की रिएक्शन हो जाए उसकी वजह से हो सकता है. आपके पास हम ट्राली बोलते हैं, ट्रांसफ्यूजन रिलेटेड एक्यूट लंग इंजरी, या फिर टाको सर्कुलेटरी ओवरलोड में आप जा सकते हैं, आपके दिल पे बोझ पड़ सकता है, आपके फेफड़ों को रिएक्शन हो सकती है. तो वो ऐसे रिएक्शन है कि जो कि ट्रांसफ्यूजन के इमीडिएटली बाद होने का खदशा है. बाद में जो होने के रिएक्शन होते हैं उनमें हमारे पास जिस्म पे ये सुर्ख दाग निकलने, पोस्ट ट्रांसफ्यूजन परपरा हम उसको बोलते हैं, या फिर कोई ट्रांसफ्यूजन इन्फेक्शन हो सकता है. फॉर एग्जाम्पल, हेपेटाइटिस बी सी, एड्स हो गया, सिफिलिस हो गया, मलेरिया और कुछ ऐसे और इन्फेक्शन भी हैं जो कि ट्रांसफ्यूजन के बाद पॉसिबल हैं. तो वो डिपेंड करता है कि एक तो आपकी क्वालिटी ऑफ ब्लड कैसी है, और इसमें जो एक्यूट रिएक्शंस हैं उनके लिए डॉक्टर को ये चाहिए कि वो जब आपको ट्रांसफ्यूज करते जाएं तो एक तो ट्रांसफ्यूजन का रेट बहुत स्लो रखें. फॉर एग्जाम्पल, 1 to 2 drops पर आवर रखें. बेशक पूरा दिन लगे उसमें, आपको सब्र से काम लेना चाहिए. दूसरी बात जो बहुत जरूरी है, आपको आर टू आर पेशेंट को एग्जामिन करना होता है, मॉनिटर करना होता है, देखना होता है कि कहीं उसकी सांस तो नहीं फूल रही, कहीं उसको फीवर तो नहीं हो गया, कहीं उसको हेडेक तो नहीं हो गया. तो ये छोटे छोटे आपके टेक्निकल स्टेप्स होते हैं, आप इनको फॉलो करते हैं तो फिर कोई रिएक्शन नहीं होता. लेकिन अगर खुदा न खासा ऐसा होता भी है तो आप इमिडिएटली ट्रांसफ्यूजन रोकिए और पेशेंट को काउंसिल करना चाहिए कि अगर वो घर जाता है और बाद में उसको कोई रिएक्शन होता है तो वो इमिडिएट फॉलोअप के लिए आ सकता है या उसको आना चाहिए. और लाइक व्हाट आर द साइंस दैट यू नीड ब्लड ट्रांसफ्यूजन, लाइक क्यों कोई इंसान को क्या ऐसे साइंस मिल रहे होते हैं या क्या ऐसा कुछ हो रहा होता है बॉडी में कि इंसान को मतलब ब्लड ट्रांसफ्यूजन चाहिए होती है? असल में होता ही है कि ये तो डिपेंड करता है कि आपके मल्टीपल सिनेरियोस होते हैं. एक नॉर्मल बंदा है और उसका एचबी, उसको कोई कोई पैथोलॉजी नहीं है, कोई डिजीज नहीं है, लेकिन उसका HbA1c से नीचे जा रहा है या 6 से नीचे जा रहा है, तो उसको आप ट्रांसफ्यूजन कर सकते हैं. लेकिन कोशिश ये होती है कि सबसे पहले आप बाकी स्टेप्स लें, आप उसकी डाइट ठीक करवाएं, आपको उसको हेल्दी लाइफस्टाइल के बारे में बताएं, आप उनको ओरल मल्टीविटामिंस पे ले जाएं, आयरन वगैरह. उसके बावजूद भी अगर उसका HP नहीं कंट्रोल होता, आप देखें कोई और पैथोलॉजी तो नहीं है, तो फिर आप जाके ट्रांसफ्यूजन दे सकते हैं. हाँ, इसके अलावा बच्चे हैं, थैलेसीमिक बच्चे हो गए, हीमोफीलिया के बच्चे हो गए, या फिर कोई रीनल फेलियर में होते हैं, या फिर कोई सर्कुलेशन की, हार्ट का कोई मसला होता है, या इवन कोई ल्यूकीमियाज वगैरह में आप ब्लड ट्रांसफ्यूजन दे सकते हैं. लेकिन वहां पर भी आप कोशिश करते हैं, क्योंकि उनको पैथोलॉजी होती है, तो आप आखिर तक ये डिसीजन एंड पे रखते हैं कि आप देखते हैं आपको ट्रांसफ्यूजन से उस पेशेंट को फायदा ज्यादा होगा या उसको नुकसान हो सकता है. तो उस केस में फिर आप ट्रांसफ्यूजन बिल्कुल कर सकते हैं. और एक और क्वेश्चन है, लाइक जैसे एक इंसान ने इसी मंथ ब्लड डोनेट किया, तो जैसे डॉक्टर्स कहते हैं कि आप हर 3 months बाद ब्लड डोनेट कर सकते हो, तो क्या ये चीज मतलब सही है कि मतलब हर 3 months बाद एक मतलब नॉर्मल इंसान ब्लड डोनेट कर सकता है किसी को भी? हाँ बिल्कुल मरियम, अब तो आपका जो अभी हमारे लेटेस्ट प्रोटोकॉल्स हैं, आप 56 to 58 days बाद भी ब्लड डोनेट कर सकते हैं. बस ये होता है कि जब आप ब्लड डोनेशन के लिए जाते हैं तो ये देखा जाता है कि आप स्टैंडर्ड क्राइटेरिया को मीट करते हैं, आपका HP ठीक है, आपका एज सही है, आपका वेट सही है,
आप फर्स्ट टाइम ब्लड डोनर हैं तो उसके लिए थोड़ी सी चेंजेस होती हैं क्राइटेरिया में. आप रूटीन ब्लड डोनर हैं तो वो आप कर बिल्कुल कर सकते हैं, कोई डिजीज तो नहीं है, कोई मेडिकेशन तो नहीं ले रहे, तो वो आप 56 to 58 days बाद कर सकते हैं, लेकिन आप क्राइटेरिया को मीट करना जरूरी है ना. लाइक 2 months बाद भी इट इज ओके, या 2.5 months यस बाद भी इट इज डेफिनेटली. ओके टू डोनेट ब्लड? ओके, अगर एक इंसान है वो विटामिन डी की लाइक डेफिशिएंसी है उसको, और उसका मतलब बहुत ज्यादा वो एक होता है कि उसने ब्लड डोनेट करना, उसको एक शौक है, तो इट इज पॉसिबल फॉर दैट पर्सन टू डोनेट ब्लड और नॉट? विटामिन डी के एक्चुअली बहुत ज्यादा फायदे हैं और बॉडी में बहुत सारी एक्टिविटीज को ये सपोर्ट करता है. तो जब आप विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है तो आपको वैसे ही बहुत सारे सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं. फॉर एग्जांपल आपको बॉडी एक्स हो सकते हैं, आपको हेडेक्स हो सकते हैं, आपको डिप्रेशन हो सकती है और बहुत सारी चीजें. तो ऐसे सिनेरियो में जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपसे पूछते हैं और ऑटोमेटिकली आप तो क्राइटेरिया से डेफर हो गए, यानी डेफर इस तरह हो गए कि आपको बॉडी वीकनेस हो रही है, तो दे विल नेवर सजेस्ट कि आप ब्लड डोनेट करें. तो ऐसे सिनेरियो में नहीं देना चाहिए. पहले आप अपनी विटामिन डी करेक्शन या जो भी आपकी सप्लीमेंटल न्यूट्रिशनल करेक्शन है वो करें, उसके बाद ब्लड डोनेट करना चाहिए. ओके, वी हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम ऑडियंस, लाइक टू डिटरमाइन इफ यू आर एलिजिबल टू डोनेट, व्हाट वी विल आस्क? अच्छा क्या पूछेंगे हम? ये पूछेंगे आप, क्राइटेरिया तो लंबा है लेकिन थोड़ा सा मैं बता देती हूँ आपको. एक तो आपकी एज डिपेंड पे मैटर करती है, यू शुड बी एटलीस्ट 16 to 18 years और अबव, ठीक है. और आगे आप अगर फर्स्ट टाइम डोनर है तो 60 years 50 years, अदरवाइज 60 years ऑफ एज अगर आप रूटीन डोनर डोनेशन करते हैं. बट यू हैव टू बी इन अ हेल्दी कंडीशन. आपका HB 12 to 16 के बीच होना चाहिए. आपकी जो वेट है वो 50+ होनी चाहिए, 50 kg और अबव. और आपको और कोई डिजीज कंडीशन नहीं होना चाहिए. आप कोई मेडिकेशन ले रहे हैं तो तब भी डिपेंड करता है, स्पेसिफिक मेडिकेशंस होती हैं. फॉर एग्जांपल आप कोई एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं, आप कोई ऐसे मेडिसिन ले रहे हैं जिसके खून क्या कहते हैं में नरमी आ जाए, या आपकी ब्लीडिंग उसमें ज्यादा हो जाए, या आप ऐसी कोई मेडिकेशन ले रहे हैं जो कि ट्रांसफ्यूजन होने के बाद उस पेशेंट को खतरा दे सकता है, तो ऐसे सिनेरियो में आपका ब्लड नहीं लिया जाएगा. डिजीज, अच्छा आप मेंस्ट्रुएशन में नहीं है, फीमेल स्पेशली प्रेगनेंसी में आप नहीं है, आप ओवरवेट नहीं है, तो ऐसी बहुत सारी क्वेश्चंस हैं जब आप ब्लड डोनेट करते हैं उससे पहले आपसे पूछी जाती हैं. लास्ट टाइम आपने कब ट्रांसफ्यूज किया था, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस और भी हैं. ठीक है, और लाइक जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होती हैं, क्या वो पेनफुल होती हैं, और मतलब उसके क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं अगर वो पेनफुल हैं, या अगर वो नहीं है तो आप क्या कहना चाहेंगे उसको? देखें मरियम, ब्लड ट्रांसफ्यूजन इज नॉट अ पेनफुल प्रोसेस. हाँ इतना होता है कि जब आपको प्रिक लगती है तो आपको थोड़ी सी पिंचिंग फीलिंग आती है, क्योंकि आपके आर्म में आर्म में आपके अगर नीडल जाता है तो जैसे आपको नीडल की प्रिक फील होती है वैसे ही इसकी प्रिक होती है. अदर देन दैट इट्स नॉट अ पेनफुल प्रोसीजर एट ऑल. आप आराम से ब्लड डोनेट करते हैं, उसके बाद आपको थोड़ा सा काउंसिल किया जाता है कि आप लेटें और 15-20 मिनट आप लेटे रहते हैं, उसके बाद आप कोई रिफ्रेशमेंट ले लेते हैं. Then you are good to go. There's a question. Isn't there a way to test the possible reaction before performing the blood transfusion to such avoid such reactions? दोबारा क्वेश्चन रिपीट करेंगी या फिर मुझे? Isn't there a way to test the possible reaction before performing the blood transfusion to avoid such reactions? हाँ, वन पॉसिबल वे इज के अगर वो डोनर आपके पास रिपीटेडली टाइम्स ब्लड देता आ रहा है तो आप उसकी प्रीवियस हिस्ट्री पूछ सकते हैं. आप ये देखें कि आपका जो डोनर आया है वो किसी प्रेशर में तो नहीं है, किसी एनजाइटी में तो नहीं है, या उसको कोई टेंशन तो नहीं हो रही, बीच में उसको पसीने तो नहीं आ रहे. यू कैन ओनली प्रेडिक्ट सच काइंड ऑफ सिचुएशन बेस्ड ऑन हिज फिजिकल एग्जामिनेशन. आप एक्चुअली बता नहीं सकते कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद इसको क्या रिएक्शन होगा. One question is from the audience. How does giving blood make some difference? मेक्स डिफरेंस? अच्छा दो तरह की डिफरेंसेस हैं. एक तो वो डिफरेंस है जो कि आपने खून तो दे दिया, तीन जाने भी बच गई, बल्कि चार, अब तो चार जाने भी बच सकती हैं.
लेकिन उसके अलावा जो डिफरेंस है वो आई वुड से दैट इज मोर ऑफ एन एथिकल डिफरेंस दैट इट मेक्स, क्योंकि आप जब ब्लड डोनेट करते हैं तो यू फील कॉन्फिडेंट अबाउट योर सेल्फ, अबाउट योर बीइंग, और आपको फील होता है कि आपने सोसाइटी में एक इनपुट दिया. जब आप ये कॉन्फिडेंस लेवल अचीव करते हैं तो यू आर इन अ पोजिशन कि आप अपने जैसे औरों को इस प्रोसेस में फैसिलिटेट करें, उनको अवेयरनेस दें, उनको बताएं कि इट्स नॉट अ डिफिकल्ट प्रोसेस, इट्स नॉट हार्मफुल, बस आप ला जाएं, ब्लड डोनेट करें. और सेविंग, आई थिंक सेविंग 3 लाइव्स और 4 लाइव्स एट अ टाइम इज समथिंग एक्सेप्शनली अमेजिंग. तो दैट्स द बिगेस्ट डिफरेंस इट कैन मेक. ओके लाइक फॉर एग्जांपल एक एक बंदा है और किसी को अर्जेंट ब्लड चाहिए और वो इस टाइम पे बीमार है, लाइक उसे फीवर हुआ हुआ है कुछ इस तरह से, कोई भी नॉर्मल सा कोई लाइक फ्लू फीवर, तो इट इज एलिजिबल टू डोनेट ब्लड एट दैट मोमेंट इफ ही सफरिंग फ्रॉम फीवर और एनी काइंड ऑफ फ्लू और समथिंग एल्स? वेल, इट इज नॉट सजेस्टेड कि ऐसे सिचुएशन में आप ब्लड दें, ना आपसे ऐसे सिचुएशन में ब्लड लिया जाएगा. हाँ, एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है, फॉर एग्जाम्पल आप किसी रूरल एरिया में हैं और वहां पर कोई ट्रॉमा हो गया, कोई इमरजेंसी हो गई और बाकी कोई भी ब्लड देने वाला नहीं है एंड यू आर द ओनली वन हु कैन सेव लाइफ, तो हाँ ऐसी सिचुएशन में बिल्कुल आप ब्लड दें. अगर उस दूसरे बंदे की जान बच सकती है तो उसमें आप बिल्कुल दे दें. लेकिन अदरवाइज अगर ऐसी सिचुएशन नहीं है, बाकी कोई है ब्लड डोनेशन वाला, तो आपसे कोई ब्लड लेगा भी नहीं और आपको देना भी नहीं चाहिए. देर इज अ क्वेश्चन लाइक वुमेन अक्सर प्रेगनेंसी में ड्रिप लगवाती हैं आयरन की, तो क्या ये लगवानी चाहिए, लाइक इट इज गुड और नॉट? अच्छा, आयरन की ड्रिप की बात कर रही हैं आप, जी, वो तो ऑडियंस से फ्लूइड क्वेश्चन फ्लूइड. है. हाँ, इट्स ओके, इट्स फाइन. अच्छा, आयरन की ड्रिप, हाँ ऐसा होता है कि आयरन की ड्रिप आपको तब लगती है जब आपको डॉक्टर रिकमेंड करता है, क्योंकि देयर इज अ लेवल ऑफ एचबी जिसके नीचे अगर आपका आयरन लेवल जाता है और आप ओरल मेडिकेशन से आपको कोई फायदा नहीं हो रहा, तो उसके बाद आपको डॉक्टर रिकमेंड करता है. तो यस, व्हेन देयर इज अ सिचुएशन कि आपको आयरन ड्रिप लगनी जरूरी होती है और ओरल से या नॉर्मल रूटीन के खाने से आपका एचबी लेवल इंक्रीज नहीं कर रहा, तो यस, इट इज डेफिनेटली हेल्पफुल इन प्रेगनेंसी. ओके सो लाइक आई वुड आस्क के आई वाज नॉट फेमिलियर विद ब्लड ट्रांसफ्यूजन बिफोर, ठीक है, लाइक व्हाट इज द क्राइटेरिया, व्हाट इज द प्रोसेस दैट हैपेंस व्हेन ब्लड ट्रांसफ्यूजन इज गोइंग ऑन? अच्छा, क्राइटेरिया तो चले हमने थोड़ा बहुत डिस्कस कर लिया डोनेशन के हवाले से, और ट्रांसफ्यूजन के हवाले से भी बहुत सारी चीजें होती हैं. फॉर एग्जांपल, अब फॉर एग्जांपल मैंने आपको बता दिया कि एचपी आपका एक लेवल से नीचे जाता है फॉर एनी रीजन, तो आपको पैक्ड सेल्स का बताते हैं कि आप पैक्ड सेल्स या जिसको हम सुर्ख खून कहते हैं वो ट्रांसफ्यूज करें. जब हम बात करते हैं कि आपको कोई ब्लीडिंग हो गई खुदा न खास्ता, तो आपको प्लेटलेट्स लगवा दिए जाते हैं. जब आपका वॉल्यूम रिड्यूस हो गया किसी ट्रॉमा की वजह से, किसी इमरजेंसी की वजह से, तो उसमें आपका इमिडिएटली खून बहुत ज्यादा निकल गया बॉडी से, तो आपको प्लाज्मा ट्रांसफ्यूज करवाते हैं या इवन होल ब्लड करवाते हैं. तो वो तो चले डॉक्टर डिसाइड कर लेते हैं कि किस सिनेरियो में कौन सा ब्लड चाहिए और क्यों चाहिए. लेकिन जो आपने बात की कि हाउ इट इज डन, तो उसमें ये होता है कि डॉक्टर आता है और वो आपके नोट्स चेक करते हैं कि आपका नाम और जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन बैग है उस पे आप ही का नाम लिखा हुआ है, आपके डेमोग्राफिक्स चेक होते हैं क्योंकि वी नीड राइट ब्लड फॉर द राइट पेशेंट. और इसके बाद आपको उसी नीडल के जरिए प्रिक लगवाते हैं, और उस प्रिक को वो खून आहिस्ता आहिस्ता आपके आर्म के वेन में जाना शुरू हो जाता है. आपको आर्ली मॉनिटर करते हैं और खुदा न खास्ता अगर कोई रिएक्शन होता है तो इमीडिएटली उसको स्टॉप करते हैं, नहीं तो ब्लड जाने देते हैं. ब्लड खाली होता है बैग तो बस उसको फिर विड्रॉ कर लेते हैं. ओके लाइक व्हाट मैसेज यू विल गिव टू द यूथ रिगार्डिंग ब्लड डोनेशन एंड रिगार्डिंग एवरीथिंग टू सेव समवनस लाइफ व्हाइल डोनेटिंग वन ड्रॉप ऑफ ब्लड और एनीथिंग एल्स? व्हाट मैसेज यू विल गिव टू द यूथ और टू मी और टू एवरीवन हु इज लुकिंग? I would say that हम डॉक्टर साहेबान या जो हमारे पैरामेडिक स्टाफ हैं, हम जितना भी अच्छा काम करें, हम जितनी भी क्वालिटी को इंश्योर करें, बेहतरीन खून का की प्रोसेसिंग करें, हम आप लोगों के बगैर ये न डोनर्स तक पहुंच सकते हैं, ना हम पेशेंट्स को ये अच्छी चीज पहुंचा सकते हैं. तो यू गाइज आर एक्चुअली द ब्रिज बिटवीन अ डोनर एंड अ पेशेंट.
वी आर ओनली द फैसिलिटेटर्स टू मैन्युफैक्चर टू प्रोसेस द ब्लड, लेकिन आपके बगैर ना वो डोनर से ब्लड आ सकता है और ना वो अगर डोनर से नहीं आएगा तो पेशेंट तक पहुंचेगा भी नहीं। तो ये ब्रिजिंग इफेक्ट का काम आप लोगों ने करना है। आपने आज ही जाके सबने अपनी अपनी कम्युनिटी में 10-10 बंदों का एक छोटा सा सर्कल बना लेना है और उनको सिर्फ इतना बताना है कि आज से हमने एक एक बंदे ने एक एक दफा खून डोनेट करना है, और उनको भी ये बोलना है कि आप भी आगे जाके 10-10 बंदों को अपने ग्रुप में ले लो। तो छोटे छोटे ये हमारे जो ग्रुप्स बनेंगे इससे एक स्नोबॉल इफेक्ट क्रिएट होगा और आगे जाके वी विल हैव अ बिग स्नोबॉल ऑफ पोटेंशियल ब्लड डोनर्स डोनेटिंग ब्लड एवरी इन एवरी ब्लड बैंक ऑफ केपी एंड इंशाल्लाह नो पेशेंट विल बी इंशाल्लाह लेफ्ट आउट अनअटेंडेड विदाउट ब्लड। लाइक फॉर एग्जांपल इफ वी टेक द एग्जांपल ऑफ केपीके गिलगित, बिकॉज़ वहां पे इंटरनेट का भी इतना कुछ खास एक्सेस नहीं है और लोग अनअवेयर हैं. लोग मतलब सिटी में, जो लोग गांव में रहते हैं उधर, वो सिटी में आके कुछ ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, कुछ मतलब सिटीज में आके टावर्स के पास आके अपनी मतलब इंटरनेट यूज करते हैं फॉर असाइनमेंट्स फॉर एनीथिंग एल्स. Like what message you will give to the rural areas people, ki what should they do to spread this awareness in their cities or in their provinces? अच्छा, इसमें मरियम मुझे जो सबसे आसान रास्ता नज़र आता है ना वो ये है कि हम अपने एजुकेशन डिपार्टमेंट को पे फोकस करें। हम प्राइमरी से बच्चों को ये बताना शुरू कर दें और प्राइमरी से आगे जाके हर क्लास में यानी यूनिवर्सिटी लेवल तक हम हर क्लास में कोई एक हफ्ते में एक सेशन इस तरह रख दिया करें कि बस 10 मिनट या 15 मिनट आप उन बच्चों को बता दिया करें हाउ इम्पोर्टेंट इट इज़। क्योंकि वहां पर तो हमारे पास ये फैसिलिटीज होती नहीं है कि हम इंटरनेट और मीडिया का इस्तेमाल करें, तो कम से कम हर बच्चे तक ये मैसेज पहुंचे इस लेवल से, चाहे वो 10 साल का है, 12 साल का है, 18 साल का है, कि आगे जाके आपने खून देना है क्योंकि आपकी जैसे बहन भाई आपके बगैर खून मिले वो मर जाते हैं खुदा न खास्ता या वो बीमार हो जाते हैं। तो इफ यू आर हेल्दी यू विल बी अ हीरो इन फ्यूचर, सो स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट ऑलरेडी। ये अभी से हम काम शुरू करेंगे तो आज नहीं लेकिन आगे 10 साल बाद, 5 साल बाद इसका जो इम्पैक्ट होगा वो वैसा ही होगा जो आज ईरान में है, जहाँ 100% लोग आते हैं और 100% वॉलंटरी ब्लड डोनेशन होती हैं, कभी उनको कभी कोई कमी आती ही नहीं है और पेशेंट्स को आराम से खून मिल जाता है। ओके, अगर लाइक हम लोग अपने, इफ वी टेक एग्जांपल ऑफ होल पाकिस्तान, अगर हम लोग ब्लड डोनेशन के रिगार्डिंग कोई अवेयरनेस सेशंस करें, नॉट ऑनलाइन, ऑन ग्राउंड, लाइक ऑन ग्राउंड फ्री मेडिकल कैंप्स अरेंज करें या थैलेसीमिया के बच्चों के लिए ब्लड डोनेशन के लिए डोनर्स इकट्ठे करें, और उसी दौरान ही हम लोग एक अवेयरनेस सेशंस भी करें उन लोगों के लिए जो इस चीज से अनअवेयर हैं, या वो लोग कहते हैं कि हम क्यों दें ब्लड, तो वुड इट बी सक्सेसफुल फॉर दोज हु थिंक्स, या किसी में एक नेगेटिव सी वाइब आती है कि हम लोग ब्लड क्यों डोनेट करें या हम ही क्यों दें, बाकी भी तो हैं, तो आर दे गोइंग टू बी यूजफुल इन फ्यूचर एंड फॉर द पीपल हु थिंक्स दैट के ब्लड डोनेशन इज नॉट अ बिग थिंग और एनीथिंग एल्स? यस मरियम, एब्सोल्युटली दिस वुड बी अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म टू बी यूटिलाइज्ड, क्योंकि जब आप मेडिकल कैंप्स करते हैं तो लोग आते हैं बिकॉज दे नीड मेडिसिन एंड ऑल दैट स्टफ। लेकिन आप एक एक मैसेज देना बहुत आसान होता है कि अगर आप खुद खून नहीं डोनेट कर सकते तो आप इस प्रोसेस का हिस्सा बन जाइए, आप सिर्फ लोगों को कन्विंस कर लीजिए। आपको कोई भी मसला है, आप देना नहीं चाहते, तो वो एक दफा, दो दफा, तीन दफा उसको फैसिलिटेट करेंगे, लेकिन आप देखिएगा वो चौथी दफा खुद आके डोनेशन करेंगे, बिकॉज वो जो एक एक इमोशनल फीलिंग इसके साथ अटैच है ना कि वो खून दे रहा है, आगे जाके इसने जिंदगियां बचानी है, तो मे बी इज नॉट और शी इज नॉट कन्विंस फॉर वन और टू डोनेशन या जो भी है, लेकिन आगे जाके वो कन्विंस हो ही जाते हैं। तो यस, डू यूटिलाइज दैट प्लेटफॉर्म। मेरी कोई सपोर्ट चाहिए, मेरी टीम की कोई सपोर्ट चाहिए, तो वी आर एब्सोल्युटली विद यू ऑन द सेम पेज, और बिल्कुल इसको कर लेना चाहिए। थैंक यू सो मच, लाइक इट इज रियली सो स्वीट ऑफ यू. एंड लाइक आप तो जैसे केपीके में, लाइक आप पेशावर में, आई एम फ्रॉम पंजाब, व्हाट वुड यू लाइक एडवाइज मी, और एज बीइंग लाइक आई एम अ सोशल एक्टिव, व्हाट वुड यू एडवाइज मी कि व्हाट शुड आई डू टू स्प्रेड अवेयरनेस फॉर द ब्लड डोनेशन इन माय प्रोविंस और इन माय सिटी? अच्छा, फॉर यू मरियम इंडिविजुअली आई वुड से अगेन, हम आज से एक आप वो छोटा सा कंकरी बन जाएं, आप बी दैट स्टोन जो कि आगे जाके अपने साथ और स्टोन्स इकट्ठे करता है, एक स्नोबॉल इफेक्ट क्रिएट करता है।
तो आज आप स्नो का वो छोटा सा हिस्सा बन जाइए और अपने 10 सर्कल में 10 10 बच्चों को आप कन्विंस कर लीजिए, और उनसे ये रिक्वेस्ट कीजिएगा कि आगे जाके वो अपने 10 फ्रेंड्स को कन्विंस कर लें। तो आप देखिएगा, विद इन 30 डेज यू विल हैव अ बिग टीम ऑफ पोटेंशियल ब्लड डोनर्स। थैंक यू वेरी मच। हमारे पास एक क्वेश्चन है नौशहरा से, वो कह रहे हैं कि किसी काजी कॉम्प्लेक्स में नौशहरा में डोनर ब्लड लेने के बाद टेस्ट करते हैं, क्या ये ठीक है? देखें, इस तरह है कि इसका तरीका ये होता है कि आप जब उनसे एग्जामिनेशन और उनकी हिस्ट्री लेते हैं तो वो इतनी स्ट्रिंजेंट होनी चाहिए कि आपको अंदाजा हो जाए कि वो ब्लड डोनर डोनेट कर सकता है या नहीं कर सकता। उसके बाद आपको खून लेना चाहिए। जब आप खून लेते हैं तो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स ये हैं, हमारी सोसाइटी में अभी तक ये मिसकॉन्सेप्शन है कि आपने ब्लड डोनेशन से पहले उनके साथ सारे टेस्ट करवाने हैं, ऐसा नहीं है। आपकी एग्जामिनेशन और हिस्ट्री इतनी स्ट्रिंजेंट होनी चाहिए कि आपको अंदाजा हो कि आपने डोनर को डेफर करना है या एक्सेप्ट करना है। जब आप उसको एक्सेप्ट करते हैं उसके बाद आप जाके उसका ब्लड ग्रुप, उसका HB लेवल और उसकी हेपेटाइटिस बी सी HIV मलेरिया और सिफिलिस का टेस्ट करते हैं, और ये हमारी पाकिस्तान की लॉ भी यही सजेस्ट करती है, हमें यही डायरेक्शन है। ठीक है, और ये हमारे गाइडलाइंस हैं, तो नेशनली और इंटरनेशनली बोथ गोज द सेम वे। ओके, आई वुड आस्क अ क्वेश्चन रिगार्डिंग योर सेल्फ, लाइक व्हाट मेड यू टू हेड ओवर टू दिस थिंग, लाइक टू द ब्लड डोनेशन थिंग, बिकॉज एज यू आर द डायरेक्टर रीजनल हेड पेशावर, तो आई वांट टू नो व्हाट वाज द मोटिवेशन बिहाइंड और व्हाट वाज द इंस्पिरेशन बिहाइंड दिस, कि आपने डायरेक्टली मतलब रीजनल ब्लड सेंटर की तरफ आई और ब्लड डोनेशन वाली उसी चीज को ही चूज किया, लाइक व्हाट वाज द मोटिवेशन और मतलब क्या चीज आपको अट्रैक्ट की? मरियम, एक्चुअली मेरा तो फील्ड ही हीमाटोलॉजी का है, तो अगर मैं हीमाटोलॉजी में इसको रीजनल ब्लड सेंटर को लीड ना भी करती तो आई वुड हैव हैड अ पार्ट ऑफ ब्लड डोनेशंस इन एनी वे, क्योंकि जब आप हीमाटोलॉजी में आते हो तो आपको नजर आता है कि सोसाइटी में एक चीज की डेफिशिएंसी है। बट अदर देन दैट आई वुड लेट यू नो, मैंने अभी तक ये बात आज तक तो नहीं की, आज एक प्लेटफॉर्म पे आ गई तो मैं बता भी देती हूँ। Once I donated blood at a foundation, I won't name, it was a very good foundation. लेकिन इसके बाद I had this severe kind of headache. I was not able to manage, or then I had medication and all that stuff. वो उनकी वजह से नहीं हुआ था, वो मेरे ख्याल से मैंने खुद ही पता नहीं होता था पहले तो कोई वॉल्यूम मेरा ठीक नहीं था, या मैंने पानी नहीं पिया था, या मैंने बाद में पानी नहीं पिया। So then I thought that if I cannot donate blood, at least I should be a part of blood donation, then I should be facilitating this process. So I think that was enough to be motivated to do all this. दैट्स द ग्रेट मोटिवेशन। हम लोग कभी कभी सोचते हैं जब हम लोग खुद कुछ नहीं कर सकते, लाइक हमारे बस में नहीं होता, तो हम लोग उस चीज़ का पार्ट बन के दूसरों में इस चीज़ की अवेयरनेस दे सकें ताकि दूसरे हेल्प कर सकें, और हमें बेशक इस चीज़ का सवाब मिलता रहे या हमारी वजह से किसी एक बंदे की हेल्प हो जाए, किसी की जान बच जाए। एंड आई वुड शेयर माई एग्जाम्पल, वंस आई वॉज जस्ट सेटिंग, इट वॉज लाइक 1 AM, तो मेरे काफी सारे फ्रेंड्स ने स्टेटस लगाया, एक बच्ची छत से गिर गई, अपन उसके ऊपर छत गिर गई, तो शी वाज इन नीड ऑफ 6 बॉटल्स ऑफ ब्लड, तो मैंने लगा दिया। मैं बाकी भी अपने मुल्तान में अपने ग्रुप्स में भेजा, तो मुझे ना बहुत ज्यादा हो रहा था कि यार इस बच्ची की जान बच जाए रात के 1 बजे, पता नहीं शायद उसके माँ बाप अकेले हों या क्या चीज हो कि उसके हम लोग शायद उसकी मतलब जिंदगी बच जाए, उसका सबब बन सके, तो आई जस्ट डेड माई 100% कि मुझे बस इस बच्ची को बचानी है जान। तो माई फ्रेंड आज कि यार तुम क्यों इतनी वो हो रही हो, हम कर लेंगे। मैंने कहा नहीं, मुझे इस टाइम पे ये हो रहा है कि वो बच्ची क्या पता उसके माँ बाप जितने परेशान है या जितने उस मतलब उनको हो रहा होगा कि हम किसी भी तरह ब्लड अरेंज करके अपनी बच्ची की जान बचा लें। तो माई मदर वॉज ऑल्सो शॉक्ड कि तुम्हें क्या हो गया है रात के टाइम। मैंने कहा एक बच्ची को 6 बॉटल्स ब्लड चाहिए एंड आई हैव टू अरेंज विद इन 1 आवर, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई डिड इट। बट मुझे एक बहुत इंटरनल फीलिंग, अच्छी फीलिंग आई कि यार मैंने आज एक आधी रात को इतना किया, क्या पता कल को मैं इससे ज्यादा कर लूँ और इतने इससे ज्यादा एफर्ट करके बहुत से लोगों की जान बचा सकती हूँ। फ्रॉम दैट डे आई प्रोमिस माई सेल्फ कि कुछ भी हो जाए आई वॉन्ट इग्नोर एनी ब्लड केस, लाइक आई विल नॉट इग्नोर। रात के 3 बजे होते हैं, कुछ भी होता है, मैं बिला झिझक शेयर कर देती हूँ कि क्या पता कि हमारी वजह से किसी की जान बच जाए और वो अपनी जिंदगी को
और अच्छे तरीके से जी ले या और खुश हो जाए. तो आई वुड से टू एवरीवन कि कभी भी ब्लड डोनेशन के स्टेटस को इग्नोर मत किया करें. क्या पता अल्लाह ताला आपको एक मौका दे रहे हो नेकी करने का, कि आप ये नेकी करें और किसी की जान बचा लें. तो एंड इट वाज रियली नाइस टू हैव यू विद मी एंड थैंक यू सो मच मैम नूर फॉर बीइंग विद अस एंड इट वाज अ ग्रेट प्लेयर एंड थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग अस एंड फॉर लिसनिंग टू अस एंड जज़ाकअल्लाह खैर. अल्लाह आप सबको बहुत खुश रखे और जितना हो सके ब्लड की अवेयरनेस लोगों को भी देते रहा करें और खुद भी इसमें शामिल होते रहा करें. जज़ाकअल्लाह खैर. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. अल्लाह हाफ़िज़. थैंक यू. अल्लाह हाफ़िज़.